यार इफ यू मेक अ वीडियो, तुम्हें पता है कि सबसे बड़ी दिक्कत है साउंड इफेक्ट्स की। मैं तुम्हें एक वेबसाइट बताऊंगा जहां पे यू जस्ट अपलोड योर वीडियो एंड ऑटोमेटिकली साउंड इफेक्ट्स ऐड कर देगा। इट्स नॉट परफेक्ट बट इट्स स्टिल वे बेटर। यू कैन अपलोड एनी वीडियो। मैं ये एप्पल वॉच वाली वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। फिर तुम्हें ये प्रॉम्प्ट लिखना है एंड देन जस्ट क्लिक ऑन दिस जनरेट ऑडियो बटन। इट विल टेक फ्यू seconds. आफ्टर दैट इट विल बी डन। आई शो यू द ओरिजिनल वीडियो। आई डोंट नो इफ यू गाइस नो अबाउट दिस और डोंट, एंड अब तुम्हें मैं आउटपुट दिखाता हूँ। इट वर्क्स बेटर अगर तुम इसमें विदाउट ऑडियो वाली वीडियो डालो, बट मैंने ऑडियो के साथ डाला था, फिर भी इट वॉज अमेजिंग। आई पुट द नेम ऑफ द वेबसाइट इन द कमेंट्स। इफ यू लाइक द वीडियो, डू गिव इट अ थम्स अप। मेक श्योर यू फॉलो टेक्रोहॉलिक एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। चलो बाय।